तो गाइस आप लोग का फिर से बहुत बहुत स्वागत है शुक्ला टेक में। फ्रेंड्स आज हम बात करने वाले हैं इन्फिनिक्स G8 के बारे में, इसके सारे स्पेसिफिकेशन के बारे में जानेंगे। इंडिया में कब ये लॉन्च हो सकता है, इंडिया में इसकी प्राइस क्या होगी, आज हम लोग सब बात करेंगे। लेकिन अगर आप चैनल पर हैं, चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिले जैसे मैं वीडियो को अपलोड करता हूँ। तो जो वीडियो को शुरू करते हैं, तो फ्रेंड जैसा कि आप बैक लुक देख सकते हैं इन्फिनिक्स क्या कमाल का कूलिंग दे रहा है। बगल में स्पेसिफिकेशन के बारे में हम लोग जानेंगे। तो इसमें आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है। गेमिंग वगैरह में अगर आप सिंपल बेसिक की यूज़ कर रहे हैं तो आपको 180 हर्ट्ज का रिफ्रेश मिल जाता है, जो कि इन्फिनिक्स के पहले फ़ोन में ये आया है। तो काफ़ी कमाल का ये होने वाला है, इस बार इन्फिनिक्स तहलका मचाने वाला है। बैक कैमरे की बात करें तो बैक में आपको 64 मेगापिक्सल का कैमरा अल्ट्रा नाइट कैमरा भी देखने को मिल जाता है। और इसका कैमरा सोनी का IMX 6886 हो सकता है, जो कि काफ़ी कमाल की फ़ोटो लेता है कैप्चर के। इन्फिनिक्स के पहले फ़ोन में ये कैमरा अवेलेबल हुआ है। तो भाई साहब फ्रंट कैमरे की बात करें तो भाई फ्रंट कैमरा 48+8 मेगापिक्सल का वर्ल्ड फर्स्ट अल्ट्रा नाइट एंड अल्ट्रा वाइड एंगल फ़ोन होगा। तो काफ़ी कमाल का ये पहला फ़ोन इन्फिनिक्स का है जिसमें आपको 48 मेगापिक्सल कैमरा विथ सेल्फी कैमरा आपको देखने को मिल सकता है। मिल सकता नहीं, ये है 48 मेगापिक्सल इन्फिनिक्स 08 में ये है। मैं आपको जो जो स्पेसिफिकेशन बता रहा हूँ वो सब रियल की 100% गारंटेड है। प्रोसेसर की बात करूँ तो इसमें आपको हीलियो G90T का प्रोसेसर प्लस 8 GB रैम देखने को मिलेगा। प्रोसेसर के मामले में काफ़ी कमाल का है और ये भी रूमर से स्ट्रॉन्ग निकली है कि इसमें आपको कूलिंग टेक्नोलॉजी भी मिल सकती है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इसमें आपको 4500 mAh की बैटरी और 30 वोल्ट का फास्ट चार्जर देखने को मिल सकता है, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है। ये मिनिमल डिज़ाइन में आने वाला है, मिनिमल डिज़ाइन विथ गैम कट सरफेस के साथ आ सकता है। आप इसके लुक बुल्ड क्वालिटी देखते हैं, मतलब ये इस समय मार्केट में उतर के तो भाई क्या कहता है तहलका मचाने वाला है। मेरे ख्याल से ये जो है रियल मी 6 रियल मी 7 को ये टक्कर देने उतर सकता है प्लेटफॉर्म पर, और देगा भी ये टक्कर। इसका जो कैमरा है 64+4 अल्ट्रानेट का कैमरा सेंसर जो लगा है, काफ़ी कूलिंग का कैमरा है भाई साहब। इसके DSLR जैसी फ़ोटो आपको देखने को मिल जाएगी। बैटरी लुक भी काफ़ी कमाल की है, फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दे रहा है। बैक लुक बैक फिट के मामले में काफ़ी कमाल का मेरे को लगा। ये 3 वेरिएंट में आपको देखने को मिल सकते हैं, एक आपको वाइट में मिलेगा, एक ब्लू में, एक ब्लैक में मिलेगा। तो फ्रेंड्स इसकी लॉन्च डेट की बात करूँ तो इसकी लॉन्च डेट भाई शायद 13 अक्टूबर से पहले पहले इसकी लॉन्च डेट हो सकती है। प्राइस की बात करें तो भाई ये शायद 16,000 भाई ये प्राइस होने वाली है। तो यही इसके रूमर्स स्ट्रॉन्ग है। 16,000 में इसकी प्राइस आने वाली है। 13 अक्टूबर के पहले पहले ये लॉन्च हो जाएगा। स्ट्रीजर रूमर्स स्ट्रॉन्ग आए हैं। अगर भाई लोग वीडियो पसंद आया हो तो भाई लोग लाइक सब्सक्राइब तो ज़रूरी कर देना भाई, बोलिए मत। थैंक यू सो